तो आपने अक्सर देखा होगा कि एरोप्लेन की खिड़कियां राउंड शेप में होती है, लेकिन ऐसा क्यों? वो बाकी व्हीकल्स की तरह स्क्वायर या रेक्टेंगुलर क्यों नहीं होती? दरअसल दोस्तों, जब एरोप्लेन 35,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ता है तब वहाँ का एयर प्रेशर काफी कम होता है, जिसके कारण ही पैसेंजर की सेफ्टी के लिए एरोप्लेन के अंदर का प्रेशर बढ़ाया जाता है। लेकिन प्रेशर बढ़ने की वजह से एरोप्लेन फट भी सकता है, लेकिन राउंड विंडो की वजह से प्रेशर पूरे एरोप्लेन में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। बात की जाए रेक्टेंगुलर विंडो की, प्रेशर बढ़ने की वजह से प्रेशर विंडो के चारों कोनों पर पड़ता है और विंडो फट जाती है। इसके कारण ही एरोप्लेन के विंडो को हमेशा राउंड शेप में बनाया जाता है। इस अमेजिंग फैक्ट के बारे में जानकर आपको कैसा लगा, हमें कमेंट में जरूर बताएं।